What's up guys, Lightex is here and welcome back to my channel. This is my new video. कैसे हैं आप सभी? आई होप आप अच्छे हैं। वाह, आवाज़ का क्वालिटी तो बहुत अच्छा है। एज इफ मैंने हेडफोन पहन के रखा है इसलिए। कोई बात नहीं। वैसे आपको एक बात बता दूँ कि मैं बंगाली हूँ। बंगाली। वाह, मिल गई एटलीस्ट कार 98 की स्किन। ये मेरा नया अकाउंट है तो मैं कार 98 की इसकी स्किन बहुत ज़रूरी थी, इसलिए मिल गई एट लास्ट। अरे क्या हुआ? कम ऑन। अच्छा, ये मिल रहा है। मिल गया प्रीमियम केट कूपन। थोड़ा सा लैग हो रहा है। अरे वाह, किसकी स्किन मिली है? स्कारल की। वो तो मेरे पास है ऑलरेडी। स्कारल की स्किन तो मेरे पास है। अच्छा, 21 डेज हो गई है अभी। यूज़ कर लूँ? यूज़ कर लेता हूँ। ये तो मेरे पास है, अभी क्या करेंगे इसका। अच्छा, और दिन बढ़ा दिया, ठीक है। अभी कितना डेज का हो गया? 6 दिन का हो गया, ठीक है। यार, बोल्ट एक्शन राइफल कार 98 स्किन। चलो, चलिए आज एक वॉर से शुरू करते हैं। आई होप कि कार 98 दे। अगर नहीं दिया तो मैं एग्जिट मार लूँगा। हाँ, रोहित शर्मा फॉर थैंक यू फॉर 20 रुपीज़ सुपर चैट। विजय दिसानी थैंक यू फॉर 40 रुपीज़ सुपर चैट। अमित हाजरा थैंक यू फॉर 20 रुपीज़ गूगल पे। रैंडम बंदों के साथ खेलना है हमें आज। अरे वाह, कार 98 मिली है, बहुत अच्छे। मैं जाऊंगा इस घर पे एकदम कोने में। एकदम कोने में जाऊंगा। हाँ, यहाँ पर ठीक है। एकदम कोने वाले घर से मारूंगा, या फिर मेरे पास उससे भी अच्छा आइडिया है। घर के ऊपर है बंदे। मेरे पास एक कमाल का आइडिया है, शायद काम कर जाए। अच्छा, यहीं से मिलना पड़ेगा। कहाँ गया? अरे कुत्ता, लगा नहीं इसको। मर गया। कोई उतरा है अभी अभी, इधर उतरा।
अबे यार, दिख भी नहीं रहा है कहाँ से मार रहा है। नीचे ही जाना पड़ेगा। यार बेकार लगता है इतना इतना। हमारे टीममेट्स भी शायद मार रहे हैं। ये अच्छी जगह नहीं दी है। सबसे बेस्ट है, क्या बोलते हैं, ईस्ट पोर्ट। ईस्ट पोर्ट पे जो टावर है ना, वहाँ पे खड़े होके, या फिर ईस्ट पोर्ट या फिर वो स्टेडियम यहाँ पर जो है। हाँ, ये यहाँ पर छुपने की जगह भी नहीं है यहाँ पर कि पीक करके मार सके। फिर से ट्राई करता हूँ, अपने टीममेट्स के पास जाता हूँ, देखते हैं क्या कर रहे हैं। यही तो है शायद। हाँ, यही है। अरे टावर पे है, अच्छा है, बहुत अच्छी बात है। टावर पे है। मेरा भाई कुछ ज़्यादा एक्साइटेड हो गया, पता नहीं क्यों। रुको, बोल्ट एक्शन कैसे करते हैं, भूल गया हूँ। बोल्ट एक्शन, हाँ ये रहा, रिलीज पे कर देंगे। जैसे जैसे ही आएगा हेडशॉट। पीछे से भी मार रहा है। Enemies ahead. अबे यार, कहाँ से ओम चला है। मैं पीक भी नहीं कर पा रहा था, हट। मैं कैमरा कंट्रोल चेंज कर रहा हूँ, टैप ही अच्छा है, हट।
अबे यार ये क्या हो रहा है मेरे साथ, एकदम WTF हो गया मेरे साथ, WTF। ये लोग फाइट कर रहे हैं। अबे यार पीछे से ही मार रहा है। अबे यार मेरा सेंसिटिविटी ठीक नहीं है। ये प्रो प्लेयर है। हम लोग 5 पे हैं, कैन यू बिलीव इट। छोड़ो यार, हो गया रिकॉर्ड, हम लोग हार गए, सॉरी। आज के लिए इतना ही।